تماس دعا برائے حجت خدا امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام. یہ جڑی دعا منگیندی ہے عادت نہیں ہے، ساری عبادت بھی ہے تے ساڈے تے واجب ہے. جنہاں دے واسطے دعا منگدے پئے ہوں ساری دعا دے محتاج نہیں، ساری تے اپنی قبول نہیں تھی دیا. اندے ساڈا فائدہ اے تھی ویندا ہے انہاں ساری دعا تے نہیں آونا، انہاں اللہ دے حکم نال آونا. انتظار کرن والوں دے وچ ساڈا نام لکھی جائے، بے پرواہی نہ کیتی کرو. ماشاءاللہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ھذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من سات الليل والنهار وليا وحافظا وقيدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحب العصر والزمان ادركنا ولا تهلكنا بحق جدتك سيدا سلام الله عليه. صلوات پڑھی کرو سین دی عزت. اللهم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کاشف الکرب عن وجه الحسین علیہ السلام اکشف کربی و کرب المومنین بے حق اخیک الحسین علیہ السلام. یا باب الحوائج یا حجاب ام المصائب ادرکنی فی سبیل اللہ. اللہ عبادت قبول فرما، مومنین دے نیک ارادے پورے فرما. جو مومن مریض ان اللہ صحت عطا فرما، جڑے مومن قید چ ان اللہ مہربانی فرما رہائی عطا فرما. بالخصوص میرے بھائی ذریت عمران دی پریشانیاں دور فرما. اللہ مجلس دا واسطے انہوں کو رہائی عطا فرما. بیا وے کہ مومن آزادار کو اوکھا ہے تو مشکلہ آسان فرما. جملہ مومنین ذاکرین دے نیک ارادے پورے فرما. میں بتی دعا پیا کریں جنہیں بیٹے کوئی نہیں بیٹے عطا فرما، جنہیں دے ہن زندگی دراز فرما، جنہیں گھر کوئی نہیں گھر عطا فرما، جنہیں زر کوئی نہیں زر عطا فرما، رزق حلال عطا فرما. بانی مجلس میرے بہت پیارے بھائی قبلا جلی ست رضا شاہ صاحب مالک زندگی دراز فرماوے، مالک این تو بھی زیادی ترقیاں تا فرماوے. ذاکر کو دعا کیتی کرو، ذاکر کو بھی کہیں وجہ تو دعا نہیں وے کریں دے، ایسا ذکر دا وسیلہ تا ہیں، بس این وجہ تو دعا چکیتی کرو. مالک تھا کو کہیں دا محتاج نہ کرے، رے بھائی دی پھوڑی وچھائی قبول ہوئے، یقیناً قبول ہے. سید آدھا صدقہ مالک عجر کثیر تا فرما. منافقین حسدین ظالمین تو اللہ محفوظ رکھے، سیدہ بی بی نہ دی قدم قدم تے حفاظت فرماوے. قروڑن دی حقہ دعائے وارث نہ ظہور ہوئے، مالک زیارت دے قابل بناوے. دعا من دی قبولیت واسطے سلوات سارے حضرات. توجہ ہے بابا جی. بھی سنا سید بادشاہ سے اٹھتے پہن تو میں کہ میں عرض کر دینا تھوڑی وجہ تو یہاں کو خمس دیو سادہ دہق کے خمس یہ نہ کھا کرو. بلو بسم اللہ یہ نہ کھا کرو بے سید. کیوں کہتے ہیں جی یہ چلو جی میں ہے. اچھا سے توجہ ہے بابا نہیں مرضی تو میں بات اپنی کو نہ کرے دوں جی. تو مومن دی مرضی ہے، مومن دی مرضی تو مومن دی ہے نا جی. یا علی جی بسم اللہ جی. بس پہلا جملہ حکم دی تعمیل میں شروع کر دیواں جناب. آذربائیجان فضل بن عامر نو اولاداں اٹھ بیٹیاں تے ایک بیٹا. بیٹا شکار دی خاطر گیا، گھوڑے تو ڈٹھا تے مر گیا. بیٹے دی لاش چاک کے پیو دے سامنے گھن آئے. کافی دیر رومن دے بعد سارے آکھا پہ کوئی تدفین دے بارے سوچو. یہ انہاں دے پاس دیکھ کے آدھے میں دفناونا نہیں میں تا زندہ کراونا ہے. مہربانی جی بسم اللہ جی. پیر بابے آکھے کہ ٹائم پورا پڑا ہے، مجلس پوری مت نال حکم ہی آ گئے جی.
मत मैं ये भी कौन ही होता जो मजमून मेरे गाल फिट थी वैसी तो मैं छुड़े सी नहीं मैं यो मजमून 15 मिनट जी पढ़ गया हाँ तो ये वत रुटीन नहीं तो जितना पढ़ने वत पढ़ गिंदा बंदा जी मेरी जिंदगी का असूल है मैं उतना पढ़ता जितना बानी हुक्म दे हाँ मेरी उतनी कोशिश होती है जी तवज्जो है ना सही क्योंकि बानी होते मेजबान जाकिर होते मेहमान उसको पता होते मेहमान मैं किवें टोरने ये मेरे को नहीं होता पता बोलो ये तो क्या पता नहीं होता मैं क्या करना है मैं तो जिंदा करावना अच्छा सही जिथे बंदा को नहीं अलावना चाहिए उतें ही अला पाते जिथे अलावना हो चुप कर वेंदे अलावण ही तो उथा अला उथा बोल जिथा कै गरीब मोमिन दा हक सींदा पे उथा क्यों चुप है उथा तो अलावण चाहिए वो आखे जी मैं जिंदा करावने बंदा एक उथो बोले उस आखे जी वाह मुर्दे जिंदा थी दिन ये जीव हुए जी इन भी आ बोले उस आखे जी मैं सुना है पे ईसा अलैहि सलाम जिंदा करें दे हन भला उन्हें बाद तो मैं कोई नहीं सुना किताब के सत्रह खड़ा पढ़ना त्रीजे नंबर तीन अपना मुशीर बोले उन्होंने क्या देता है ता सुना है जो ईसा अलैहि सलाम जिंदा करें दे हैं मैं अखी नाल डिठा है वहां के तक क्या डिठा है उस आके मैं अखी नाल डिठा है मदीना मोहम्मद दा हजूर दा असली जानशीन ना जैदा अली ये मेरी अखी दे दे उन्हें बंदे को जिंदा किता है उस आखे ते वत अपने मौला अली को सर मेरे पुत्र को जिंदा करे उस आखे जी सरकार तो दुनिया तो चले गए उन्हें तो बेटा है ना जिंदा हसन मुजतबा है अलैहि सलाम यदि जल्दी कर फिर अपने इमाम ने बुला उस आखे जी टाइम उस आखे टाइम इतना ही है कि सिर्फ तीन दिन दे अंदर इमाम को सर मेरे पुत्र को जिंदा करे वरना उस आखे वरना तेरा सर तन तो जुदा उस आखो खुदा दा बंदा मैं घोड़े ते चढ़ा तो कितने महीने लग सन ते तू आ त्रै दिहाड़े उस आखे जी मैं होर गल नहीं जी त्रै दिहाड़ा च इमाम आवे तो ठीक वरना तू कोई नहीं हुण मौत सामने आ गई जब मौत सामने आवे वेले आवाज निकल दी है इत्थों ते जेड़ी इत्थों निकले उत्थों पहुंच दी हुआ है जी बिस्मिल्लाह जनाब जी बिस्मिल्लाह जे बंदे दी निगाह मेरे पास है बस हुण तुर पे उतो किताब वाला लिखदे शहर दे बहर आ गए अज़रबैजान ते बाग है बारो बाग दे विच सर सजदे च रखस सर सजदे च रख के मदीने इमाम नाल जड़ियां गल्लां कीतीन सुनावा इवें सजदे दे विच सर रख के ना सही इवें सर रख के पे अदे सखी मेहरबानी फरमाओ नौकर ते औखी बन गई है मौला लजपाल दा पुत्र है लजपाली कर मौला मेरी जान बचा ते उंदे पुत्र को जिंदा कर अपने पुत्र दी मौत दे विच पागल थिया बैठे मैं को मारना चाहंदा है मौला मुश्किल कुशा दा पुत्र है मुर्दा जिंदा करना तुहाडे वास्ते कोई मसला तो कोई नहीं मौला अगर तुसा नहीं आंदे तां वत मैं को कोई भी दर दिखा जांदे ते मैं झुका सारी गल्लां करन दे बाद आदे जदा मैं सजदे च सर चै मैं डिठे मेरा इमाम मुस्करा रिहा है उथाई कदम ते डटे वा के सही मैं पता है तुसा आवे सो इते फरमान सुनावा जी जेड़े चुप आखो ना सुना काशे तो आखो ही सही आज हो गए हो मैं फरमान क्या सुने ना मेरा मौला फरमेंदे मनन वाला ते अगर सादी दीद ना होवे थोक लोग खावे से सारी निगाह का कमाल तो बचा के बोलो जिमें अल्लाह बूहे ते टुर के नहीं आंदा ना रिस्क देवण इवें चौदह बूहे ते टुर के नहीं आंदे शिफा देवण वो इरादा करें ते थी वेंदी है ये मेरे चौदह इरादा तुल्ला हैं ए हुण ओ इमाम कोट लंघ गए हुण तो मेरे देखो मेरी जो नौकरी है मैं तो खड़ा वक्त जाया न किता करो वक्त जाया करने वाला बंदा कदा कामयाब नहीं थींदा और साडे विच ये चीज बड़ी ये कुट कुट के पाती वेंदी साडे विच असा वक्त जाया करे लेकिन अरमान तो लगदे न सी बोलो
अरमान नहीं लगता। मौला फरमाते हैं मोमिन दी निशानी है कि मोमिन दा नुकसान देख के बर्दाश्त न करे। ये थोड़ा अरमान है जेड़ा बंदा सफा च खड़ो के भी नमाज न पढ़े। आ गए तो कैम करो ना बाबा, तवज्जो है जी भी सुना। मौला फरमाते हैं मैं आ गया सही, वो पागल थिया बैठा ही फिर ते बहुत सारे क्या मौला मैं मारना चाहता है सरकार मैं हूं मौला उजलो रूं बेटा जिंदा करो। मौला फरमाए मदीने चो इतना मैं आ गया मनु कहा अपने पुत्र की लाश चाग ना वे जितने बंदे नाल खड़े उन्होंने को नाल ले आवे। मैं को मौला दे पाक मेंबर की कसम लो एक कल मौलवी साहब पता नहीं मैं नहीं जानता पता नहीं कौन है उन्हें शेर पढ़े जै शेर का मफहूम ये माना यह जो मैं थोक रसा पियाँ वो आखा है अली को न घटा अल्लाह को बधाओ। अली को क्यों घटे ने अल्लाह अल्लाह किवें बधदे असा किवें बधावणे ला असा इवें वधावणे। अली मुर्दा जिंदा करेंद अली मौला रिस्क देंद अली मौला औलाद देंद अली मौलो जो करोड़ों मौजे हैं पता नहीं केड़ा काम ही जड़ा अली नहीं कर सकता इतने करण दे बावजूद जेको अली सजदा करेंद वो तो अल्लाह है ये होंदे वधावण जी। मेहरबानी जनाब मेहरबानी जनाब जी बिस्मिल्लाह। 14 दे जितने दिल आखे मौजे सुनाओ बजड़ा बंदा के वधेंदा पे उका कोई शर्म कर ए मखलूक इनु खालिक है। गल मुक गई बोलो इमे है ना सही मेरे 14 ने कोई एक मौजा दिखाया होवे अपने आप को मनावण वास्ते तुम्हें को दिखा मैं जाकर छोड़ दे। मेरा मौला फरमाए जितने बंदे नु नसारा को लाया जो असा उंदे वास्ते मौजा दिखांदे हैं तवज्जो है या नहीं। वो लाश चाके गिने बिला तशबीह में आके लाश रखी ते मेरे मौला इमाम हसन अलैहि सलाम उठे किताब जो 17 ही जी मैं गुजारिश खड़ा करे ना मेरे मौला ने उको पैर दी ठोकर मार के फरमाया कुम बे इज़्निल्लाह बे इज़्ने हसन इब्ने अली इब्ने अबी तालिब। कलमा पढ़ के उठी खड़ा किताब लिखते कलमा भी शिया आला हाँ जी शिया आला जी बिस्मिल्लाह जी साढ़े सुनी भाई पढ़ते मोहम्मद रसूलल्लाह तक ऐसा पढ़ते अली उन वलीउल्लाह तक वो कलमा अली उन वलीउल्लाह तक पढ़ के उठा इवें इतने ही मैं एक जुमला दराना मर्जी तेरी अपनी है क्योंकि मैं मुफ्ती था ना मैं तजाकिर मैं कुछ चाहिए मैं अपना काम करा फतवे देना मेरा काम नहीं नाराज थी गए हो मैं दे सकता फतवे तो सारे उठी वजो फतवे मैं ना देता वला मैं को न सदाए फतवे मैं ना देता मैंने जो कम ही नहीं लेकिन मशवरा देने तो मेरा कम है। ये बंदे ज्यादातर मेरे ते सवाल करें से अली उन वली उल्ला पढ़ू मेरे ते सवाल करें बंदे तो मैं उन्होंने को याद आ रहा ना भी मैं मुफ्ती ना मैं जाकिर ठीक है ये जेडे अली वली उल्ला पुछदे ना सही उन्होंने को मैं हाथ बन के अपील करा अली वली उल्ला वो पुछे जी उम्र है 8 साल 9 साल 10 साल 12 साल जेड़ा 70 साल आला पुछदा वड्डा शर्म करे जो 80-70 साल तक पुछदा वड्डा कदा पड़सी तवज्जो है या नहीं। मैं आख्या मैं मुफ्ती नहीं मैं शबीर दा ज़ाकिर हां मैं फतवा नहीं मैं मशवरा दे सकदा करे अपनी मर्जी मशवरा मैं इयो पिया देना 14 दे मन्नण वाले दी हर इबादत सोहणी लगदी है जेड़ी अली उन वली उल्लाह ते मुक्के अगू तेरी मर्जी दी गल है मेहरबानी जनाब तवज्जो है जी बिस्मिल्लाह जी कलमा पढ़ के जी बाबा उठी खड़ा बद जशन है
आओ बिस्मिल्लाह जी। मेरे प्यारे भाई मौला जिंदगी दराज फरमावे सैन दे सदका फिर अली रजा शाह साहब तशरीफ लाए जनाब, जिन्हों का मैं किया तारुफ कराने को मोहताज तो नहीं तारुफ दे जी, मौला दे बहुत अच्छे मदाख और उन लोगों के भी शामिल हैं जिन्हों को मिंबर से खड़ोवना चाहिए है। के ख्याल जी खड़ोना तो सारे ही है लेकिन कुछ ऐसे होंगे जिन्हों को मिंबर से आवना चाहिए है। बोलो हाँ, उन्होंने देख के लोगों को पता लगे जो कि आवना है। हाजिर बैठे हो या नहीं जी भी सुना मौलत को महफूज रखे। ये हया वाले का मिंबर है, मैं को मौलत की मजार की कसम इतना जितना अदब वधेंदा वैसे इज्जत वधदी वैसे। हाँ जी भी सुना तो जो है से जी बिस्मिल्लाह वो जिंदा हो गया से। इकलौता बेटा अठ भेणी का एको बेरा जिंदा थी गया जशन बन गया। मेरे मौला उत्थे त्रै दिहाड़े रहे, त्रै दिहाड़े तो बाद मेरे मौला फरमाए इजाजत। जब इजाजत आखी तो उन्हें आखा जी इहसान थोड़ा वड्डे तोहफे तो मैं दिते ये तोहफे छोटे ने, मेरा जहन मुतमइन नहीं थींदा पिया। मेरे मौला फरमाए दस उस से मेरी बेटियां हैं अठ, एक बेटी कनीज बना के देना चाहना। जरा के कनीज बना के देना चाहना असा इतने एक यार असा इंसान है भूल भी सकते हैं, बेख्याली ची साढ़े मुंह चो लफ्ज निकल सकता है। जनाबे अलमा वाले दी अम्मा भी पे आदि है कि मैं कनीज हाँ, मैं तो थोड़ी कनीज हाँ। कनीज नहीं, कनीज होर होंगी है, बीवी होर होंगी। कनीज वह होंगी है जी खरीदी वाली, बीवी वह होंगी है जिंदे नाल अकद कीता वाली। एक कनीज को बीवी का मरतबा ज्यादा है, कोई सुनते पे हो या नहीं। उस आखिया जी मैं कनीज बना के देना चाहना, सरकार फरमाए नहीं मैं अकद करे सा। अगू मेरा मौला फरमाए हो सकता है मैं आया इसे वास्ते होवा मैं जो इमाम हाँ। तवज्जो है सही जी बिस्मिल्लाह जी। बहरहाल मेरा मौला तुर पै इस अकद होया जिंदा नाम है बीबी रमला खातून। अकद होया मौजे नाल मौला मदीने आए, इसे रमला खातून को मालिक ने एक साल बाद बेटी अता की थी जिंदा नाम रखा बीबी फरवा खातून। सलाम तवज्जो है, बीबी का नाम उम्मे फरवा नहीं, कुनियत उम्मे फरवा है। बीबी का नाम रमला खातून तवज्जो है या नहीं, परेशान तो नहीं बैठी। एक साल बाद किताब लिख दे अल्लाह बेटी संभाल के दी, बीबी दी झोली खाली। तवज्जो चासा भाई ए इन करके बीबी बैठी। इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम दा नाल गुजर होया, सरकार समय खैर ते है। बीबी ताजीमल उठ खड़े, बीबी अदीए अल्लाह धी दी वत संभाल के दी झोली खाली, परेशान बैठी हैं माँ जो हाँ झोली खाली। मेरे मौला में मुंह तो देख के आदे अगर मैं ते को बेटा हुणे ना देवा मैं इमाम क्यों हाँ। कि भला कोई सादे जी हो क्या वो की नहीं हूं ही बंदे आ दिन वो इमाम दहरम है। फरमाए हूने देवा अगो बीबी मुस्कुरा क्या दिए है सखी जेड़ा मदीने च वन के मेरे मुर्दा फिरा को जिंदा कर सकता है हूने पुत्र नहीं दे सकता। बोला कोई शक नहीं, मेरे आंखा ने परेशानी तो हाथ फेरा बीबी अदे हाथ हटा ते त्राई किस्म दे नूर ने मैं को वेड़ गिदा सब्ज सुरख सफेद इतने किस्म दे नूर ने मैं को वेड़ गिदा उन्दे च मैं छुप गई। बीबी अदे नूर ने मैं को घेर गिदा, बीबी अदे जब मैं शुआवां दे विच छुप गई ते ए नूर दियां लाइटां मुकियां तो मैं देखा मेरी झोली शाहजादा मौजूद है। तवज्जो है अल्लाहुम्मा कि जिम्मे टाइम की मजले शुरू थी है उनके हवाले नाल सलवार ठीक नहीं अजा तो हूँ शुरू थी पी हाँ हूँ ठीक है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद जी बिस्मिल्लाह। तवज्जो है जनाब दी, मैं तो आख्या है मजमून को जो मैं इवें कटे सा तो पता ही नहीं लग सी, मैं उतने तक पढ़ने जे तक थोड़े चेहरे खड़ा लेता ठीक है ना सही। थोड़ी दुआ शामिल हाल हो तो सब फिट है जी, थोड़ी दुआ हट वे तो
मेहरबानी है तुम्हारी से, ये नफरत की नहीं जाती, जिम लफ्ज़ है ना, मोहब्बत की नहीं जाती, हो जाती है, नफरत भी की नहीं जाती, दुआ भी की नहीं जाती। ये जो तुसा दुआ चक्की थी, मैं तो नहीं आखा, ये जड़ी आपे करी जो दुआ होंगी तो वो है, कोई सुनते पे हो या नहीं, जै बंदे दिखा मेरे पास गल याद है से, बेटा दुनिया थे पहले पहले अली अलैहिस्सलाम सरकार बादशाह की छोटी धी चाहे भेरा दी झोली च रखा, मेरे मौला ने इंदा नाम रखा शहजादा अमीर कासिम, तवज्जो है, शहजादा अमीर कासिम की परवरिश शुरू की थी, छोड़े दा पे भी चुला ढेर सारे किताब ने लिख दिया, उम्र है 4.5 साल, किताब के लफ्ज़ सुनाओ तो मैं मुजरिम, मैं मुहक्किक ना, मैं ज़ाकिर हूं, मुहक्किक का जो तर्जमा नहीं है तो मैं दसा मुहक्किक को आदे जो पूरी तारीख पढ़ के बिच निचोड़ कटे, मैं ज़ाकिर हूं, मैं किताब का हवाला खड़ा देना, कुछ सुनते पे हो या नहीं, ये भी असा हूँ किताबों के हवाले दें, वरना ज़ाकिर एक नात खान की अहमियत रखता है, साड़ी जिम्मेदारी को नहीं, लेकिन हुक्म दिता नहीं तो हूँ अलहमदुल्ला तकरीबन मेरा ख्याल है शुक्र है कि हर ज़ाकिर कोशिश करें जी, तवज्जो है जी नहीं, जै बंदे दे निकाह मेरे पास, उम्र है 4.5 साल, कहंदी जे चुप बैठे को मसला तो नहीं, अलाओ यार कोई था अलावण नाल फायदा थोड़ा, मेरा चीवा कफर मेंदे जेड़ी जबान मजले से बोले सी कबारी च ओ न बोले सी 14 बोले सन, ओ यार अपने फायदे वास्ते तो बोल जी बिस्मिल्लाह, जै बंदे दी निगाह मेरे पास, उम्र कितनी 4.5, किताब ने लिखदा अपने बाग च खड़ शहजादा अमीर कासिम, इदु इक दुश्मन अली लंघाए ऊ को डिठा ने ऊ अमीर कासिम को डिठा मुड़ पे पिछा कद चंगा भला है, किताब ने उन्दा नाम लिखा इब्ने अल कवा, इवें करीबा के शहजादे नाल बड़ी गुस्से नाल गल कीती है, तेरा पीऊ तेरा बाबा तेरा चाचा बड़िया गल्लां करेंदे, तेरा दादा बड़िया गल्लां करेंदे, असा हर जा मौजूद है, एक बंदा इतनी जही ते किवें मौजूद हो सकता है, शहजादा दे पहले तो मैं को तो सुझाण ते को पता ही कोई नहीं जो मैं के जानना, पीर बाबा लफ से जाकरी नहीं पिया, मैं एक गल क्लियर पे करे ना, तो जो है इको जाकरी आदन, जे को समझ नहीं आती भी जाकरी के को आदन, इको जाकरी आदन जेड़ी चीज मिंबर दे डा दी नहीं, मैं लफ्ज बदल के पढ़ता पिया था कि वो मैं पढ़ी वन्या मिंबर दे भी तकद्दस पामाल न थी वे, अगर हकीकी तू मैं कोल आग से तो मैं असल रिवायत तक हूं तले लह के चले सह, उस आखे जी तू तू क्या जान रहे शहजादा अमीर कासिम इंदे मुंह दे क्या दे, मैं दसावा तेरी बीवी कित्थां है, कोई सुन दे पे हो या नहीं, अगो मजीद गुस्सा कर क्या दे ना गल्ला को छोड़ तू, तुम्हें कोई गल दा जवाब दे, एक बंदा इतनी जहीं ते किवें मौजूद, शहजादा दे जरा सज्जे पासे देखना, इब्ने अल कवा दे मैं इवें डिठे ना जे तक मेरी दीद पई है हजारा की तादाद से शहजादे कासिम नजर आते, फिर मैं हूं ई पास देखा दे मैं ई पास जे तक मैं दे दा हजारा की तादाद से अमीर कासिम नजर आते, बाबा तो पागल थी गए नहीं इवें देता तो डठे जिदा मिट्टी के डठे मेरे देखे जो सुना है तो शहजादा 4.5 साल का एदा लंबा कद दुश्मन अली का एक पैर दिखो कर मार क्या दे तू तो मैं कोई नहीं सुझाण सकता मेरे दादे अली को भौंकना बता है, मेहरबानी जनाब तू सजी हो थोड़े बछड़े जीवन अल्लाह थोक कहें तो मौत चलो क्योंकि फजाइल घाटी पढ़ी देन अगला जुमला सुना के मैं बिल्कुल दरमियान शुरू कर दे समझाए तवज्जो है सही, जै बंदे दी निगाह मेरे पास किताब लिख दे एक साल बाद दा दूजा वाकया उस बाग च खड़े ते मोमन दा टोला गुजरे एक बे को आदन इमाम दा पुत्र कुछ पूछ कि बस इवें करीब है ते आखने से कुछ पूछना है उम्र भावे थोड़ी है गाल डारे अली अली की थी फरमाए पूछो
वो पुछते रहे शहजादा दसेंदा रही जैसे गल मुक गई उन्होंने हम इजाजत दे जो भुख लगी है तो शहर चो के खाना खाओ। अमीर कासिम शहजादा सरकार इन्होंने पास देख क्या दे साडे दरवाजे तो न कदों कोई भुखा टुरे तो ना असा टुरन दिते मैं तो को खाना खवेना मैं तो को खाना खवेना लफ से कासिम दा लुत्फ किसो मैं खाना उन्होंने कैसे होने तू वैसो वत नौ कर सड़े सो वत दस्तर खाना सी वत खाना चवी सी मौला मेहरबानी करो बस वत इवें तुसा थक पोसो ते ये सरकार फरमाए अगर मैं तो को होने ते इथा ही न खवावा मैं कासिम क्यों आं तुसा जरा खावण वाले तो बनो वह दिन असाई दायरे की शक्ल च बह गए शहजादे न कहें नौकर को हकल मारी न कहें को रोटी आखी तो शहजादे दे होठ मुतहरिक थे तवज्जो चासा भाई शहजादे दे होठ जी भी सुन लो होठ तवज्जो अच्छा वैसे ये थोड़ी मेहमान नवाजी मैं दाद दे साईं दी जेड़ा कोई आवे जे तो कोई बावे नहीं होंगे तो दीद नहीं वेचेंदे ये थोड़ी अच्छी गल है माशाल्लाह जी मैं वो मैं कोई मेहमान जो समझो भाई जे तक मैं न बावा मैं रुड़े खो तो सही तवज्जो है हाजिर बैठे हो आसे पासे देखना फितरत है इथों के बंदा उठी पे तो पता है मोमिन उठता पिए लेकिन सारे देख सकते उतों कोठे जिवें तुस आए वे जी सारा डिटा वे देखना पड़े भी कौन है इवें ही होंदा ना ते फितरत ते कंट्रोल इबादत है अगर आसे पासे देखना फितरत है ते जड़ा ए इन कर घिंदे होनी आसे पासे देख देखा उथ कंट्रोल कर खड़दे जो इबादत है ते वत आखो तो इत अलामा साहब का शेर पढ़ी ना वन्या बत कोई नाराज थी वे तो अलामा इकबाल तो थी वे को मैं तो कोई नहीं लिखा जी अलामा इकबाल ने क्या कहे जाहिर तेरी नमाज को कैसे कहूं नमाज वक्त सलाम का वैसे मुंह मेहरबानी जनाब गल खत्म जी तवज्जो है फरमाए खावण वाले बणो ते हुणे खाणा आया वह दिन असा दायरे की शक्ल च बह गए तो शहजादे के होंठ मुतारिक था असा डिठे तो दस्तरखान हवा ही चुड़दा हुंदा केड़ी शय है जड़ी दस्तरखान ते कोई नहीं तवज्जो है वह दिन असा खाना खांदे बैठे सरकार फरमाया जा खाना तो खाओ तो संत तो कुछ छड़ी भूख तो कोई नहीं तो प्यासे ही वे ओह शरबत आ गई वो आखे सा खाना खादा ते शरबत पीता ते अगु शहजादा मीर कासिम पिया दे तो सा सिर्फ भूखे प्यासे नहीं वे मैं थोड़ी जरूरत को जानदा हाय शहजादा मीर कासिम आदे मैं थोड़ी जरूरत को जानदा अपनी अपनी जेब चेक करो मैं तुसा सारा दी जेब विच एक एक हजार दिनार पा छोड़ा ये मैं जुमला जोश नाल नहीं आता मैं होश नाल पियादा ते आराम नाल पियादा मैं को दसा जांदे बेटे दा बेटा तकसीम करे ते घिनण वाले को पता ही ना होवे जो जे विच आ गए उंदे दादे को भौंकण वाला को चंगा हुंदे तवज्जो है अहमद भाई भट्टी साहब मालिक उन्होंने दर्जात बुलंद उन्होंने जुमला है अमीर कासिम दी अम्मा जिंदगी च शबीर नाल त्रै वारी बोली है जेले मैं त्रीजे लफ्ज ते असा ते पता लगवे सी जो मजमून दा चौथा हिस्सा बच वे सी तवज्जो है कितने दफा सही ये घर ही कोई एडा शरीफ है मैं उन यार पता नहीं कि आलिम दीन पढ़ते पैन मैं कौन हूं ना याद नहीं वो पढ़ते पैन पीर बाबा के पता नहीं मैं कितनी देर रोंदा रही हां उन्हें आखे अलमा वाला ते अली अकबर सरकार दी सकी अम्मा ये पूरी जिंदगी जदे एक बे नाल गाल करे ना एक बे दे मुंह दो नहीं देंदे अमीर कासिम दी अम्मा जिंदगी त्रै वारी बोली इंदे उत्तर रल के तुसा मेरे नाल जुमला क्यों नहीं व्यादे हुज्जत खुदा दे घर हुज्जत खुदा दे हरम ते हुज्जत खुदा नाल पूरी जिंदगी त्रै दफा बोलीए ये बड़े शरीफ घर को पता नहीं लोग लुटा के
जी बाबा मैं नौकर मेला पहली दफा उसे बोलिए बाबा जेले वेले इमाम हसन अलैहिस्सलाम को दफन करके चल मेरे देखे मेरा बचला इमाम हसन अलैहिस्सलाम को दफन करके बल्ले ना तो मेरे मौला करीमे करबलाई में वेड़े चैन इवें वे गेट तो अंदर दाखिल थे कि इवें डिठाने अमीर कासिम की अम्मा को डिठाने शबीर दे हंजू डह पई हैं मत अपने कमरे च लगे गए बीबी अमीर कासिम को ना लाख शबीर के कमरे च लगी गई दरवाजे ते जा शबीर बांधे पहन जो मेरी सहन इजाजत मंगी मजलूम में करबला बांधी जाते वत उठी खड़े बीबी इवे करके सामने खड़ गई ते मेरा बोला फरमेंदन भर जाई खैर ते कोई इो जो औखा लफ्ज आखे मेरी सहन जो मजलूम में करबला तड़े बगैन तू कि ना तड़प से जना के खैर ते है बीबी में सज्जा हथ कासिम दे सर ते रख के दी असा गरीब है जो है नहीं आती ना कर भाई जे कर सकते तो आया तो रोवने तो असा गरीब है मेरे मौला तड़प गए जी बिस्मिल्लाह मैं नौकर में लखवारिया खां असा गरीब है फिर मैं के चाहते हो बीबी आदि मैं थोड़े को गाल पुछनी है मेरे मौला फिर मैं पुछो बीबी आदि मैं पुछनी है गाल थोड़े को जो मेरा वारिस तो दुनिया तो टुर गए जुड़ी हुई चादर को वलाह जोड़ के बीबी औखा सर चा के शबीर दे चेहरे तो देख के आ दिया मेरे वास्ते के हुक्म है मैं इथे ही रहा या पेके लगी वे रज रु नहीं करबला दा गरीब फरमाने अगे भर जाई हवे आज तो बाद मां है तो मेरे कुल ही में मनवाया कर जी में मामा पुत्रों कुल मनवेंदी हैं जी बाबा मैं नौकर में लग पड़ सैयदा बीबी राजी सैयदा बीबी राजी है जी बाबा मैं नौकर बस गल खत्म शबीर दे मदा पहले पहले मजलिस ढेर पढ़न दा मतलब ए होंदे जो मतलब कोई जाकिर लेट थी वंजन ते ना रल आवे जाकिर काफी सारे ना रल गए ते मैं इंतजार मुकेंदा पिया मातमी आजाद आ रहा हूं दूजी दफा बोलिए बाबा दहवीं दी रात जदा अमीर कासिम दा सर झोली पाती बैठे हैं ना ते आधी बैठी कासिम कल कयामत दा दी हीवी चाचे का ख्याल रखे जै 14 साल तक तो कोई यतीमी महसूस नहीं थी वंडी थी चाचे का ख्याल रखे ये हाँ अमा इंशाल्लाह तू देख तो सही कल दरी अमर तरे जेडे रोंदे पे हुए बंदे मेरी गल समझाए जै बंदे दी दीद मेरे पास में गल्ला करेंदी बैठी वालां दे विच उंगलियां फिरेंदी बैठी ते इथा ही मेरी सैना के कासिम जी अम्मा ये जल्दी करना सर मेरी झोली चो कढ अम्मा क्यों इवें लगता कोई दर ते साडी गल ही सुनदा खड़े बीबी आदि जदा मैं दरवाजे ते आई हां अखी नहीं कोई सावण दे पर ना लेन दूजी दफा ता हुसैन अपनी चादर नाल हंजो पोंज के आदि मैं कई कासिम कुर्बान करा कदही न रोवे ओ बतूल दा बचड़ा क्यों वदा रोंदे सैयद आदे जी बिस्मिल्लाह आवाज आंदी मेरा दिल हई मैं शादी करा हां ए दूजी दफा इथा बोलिए त्रीजी दफा उंवेले बोलिए भट्टी साहब दे अल्लाह दरजात बुलंद फरमावे ओ फरमांदे त्रीजी दफा उंवेले बोलिए जदा के मौत दी इजाजत लेवे बस इजाजत मिली ते घोड़े ते हुसैन आप सवार कीता अल्लाह दरजात बुलंद करे बाबा साबिर हुसैन शाह साहब वो जुमला इत ई भी पढ़ते होंगे कि इमाम हुसैन चाह के सवार कीता लेकिन चार मैं किताब पढ़े चार इहो जे बहादुर हैं जिन्हा को नौ लख को इंतजार है भी वो केड़े वेले आसे मैदान उन्हों को खौफ आई जिंदे अलमा वाला भी शामिल है ते अमीर कासिम भी शामिल है उन्हें अमीर कासिम दा इतना ना है जो जमाना डरदा है अमीर कासिम कोलो भाई मैं चढ़ाया ने घोड़े ते घोड़ा मैदान समझ गए मजमून कितना बच गए हूँ जै बंदे दीदीद मेरे पास घोड़ा मैदान चाहे उमर इब्ने साद अर्जक वाला उनको ला के दे लड़ याद मैं नहीं लड़दा मेरी तोहीन है मैं अली ना लड़ा मैं हसन ना लड़ा ये बच्चे नाल मैं किवें लड़ा मैं छोटा पुत्र भेजे ने जिंदा पकड़ के खेला से इंदा पुत्र पहला गया दूजा वासले जहन्नम त्रीजा कतल होया जद चौथा ही मारा गया ना सही तो ये हूँ आप लसो जरा अली अलैहिस्सलाम ना लड़ सकता है तो वत गुस्सा इतने जो चारे पुत्र ही कतल थी गए तो हूँ घोड़े ते चढ़े बाबे ने याद मस्त हाथी वांगू इंदे मुंह च पानी वदा ढान दे गुस्से की वजह तो ये टूरे अमीर कासिम दो इवें घोड़ा टोरेस मैं को मौला दी कसम एक कूफिया डिठा है एक शामिया डिठा है एक नौ लख डिठा है माड़ी आलिया जिमें अलमाले डिठा ना जी बिस्मिल्लाह मैं नौकर हुण मेरी अखी चा खोवे इवें घोड़ा टोरे ते अलमा वाले दुए हाथ शबीर दे पैरां ते रखेन
ਅਤੇ ਮਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਹੋਰ ਦਾ ਕੋਈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਬਾਬਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਨਹੀਂ ਅਬਾਸ ਅਬਾਸ ਦੁਆ ਕਰ ਆਪਣੇ ਭਤੀਜੇ ਕੋ ਜੈ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਜਦ ਆਖੇ ਨਾ ਭਤੀਜੇ ਕੋ ਦੁਆ ਕਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਲਮਾ ਵਾਲਾ ਰਜ ਰੋਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਆ ਮੈਂ ਕੁਮਾਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜੈ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਹੈ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਔਖੀ ਬਣੇ ਨਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਤਵੱਸਲ ਸਰਕਾਰ ਅਲਮਾ ਲੈ ਨਾਲ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਤੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਵੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਵੀ ਕਦਾਂ ਕਹੇ ਕੋ ਆਖਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਔਰ ਆਪ ਹੀ ਕੋ ਨਾ ਪਿਆ ਦਾ ਮਤਾਂ ਫਤਵੇ ਲਾ ਦੇਵੇ ਮੇਰੇ ਛੇਵੇਂ ਆਕਾ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਜਲਦੀ ਮਨਵਾਵਣੀ ਹੋਵੇ ਅਲਮਾ ਵਾਲੇ ਕੋ ਵਸੀਲਾ ਬਣਾਏ ਕਰ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਲਦੀ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਕਿਉਂ ਆ ਜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਦੀਦ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਜਦੋਂ ਸਾਕੂ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਕੋਈ ਸਹਾਰਾ ਵੀ ਸਹਾਰਾ ਨਾ ਬਣੇ ਡਾਕਟਰ ਆਖੇ ਲਾ ਇਲਾਜ ਹੈ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਖੇ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ ਉਹ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਅਲਮ ਕੋਲ ਵਹਿੰਦੇ ਹੈ ਬੋਲੋ ਵਹਿੰਦੇ ਹੈ ਨਾ ਇਵੇਂ ਤੇ ਬਸ ਉਹ ਵੇਲੇ ਸ਼ਿਫਾਈ ਮਿਲ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਤੇ ਔਖੀ ਬਣੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਅਲਮ ਕੋਲ ਭੱਜ ਕੇ ਵਹਿੰਦੇ ਹੈ ਇਵੇਂ ਅਲਮਾ ਵਾਲੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਔਖੀ ਬਣੇ ਹੈ ਨਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਕੋਲ ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ ਹੈ ਅਲਮਾਲਾ ਖੈਮਾ ਚਰੋ ਰੋ ਕੇ ਵਧਾ ਦੇ ਕਿਨ ਗਈਆਂ ਖਾਲੀ ਵੱਲੀ ਮਾਂ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰ ਤੇ ਔਖੀ ਬਣ ਗਈ ਵੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਵਾਸਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਬੱਚੜੇ ਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਲੜ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਹੀ ਲੜ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਹਾਏ ਕਰ ਕਰਾਉਂਦੇ ਪਏ ਆਲੀਆ ਬੀਬੀ ਦੇ ਦੁੱਖ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਜਦੋਂ ਬੀਬੀ ਕੋ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੇ ਕੋ ਮਸੱਲੇ ਤੇ ਤਾਈਆਂ ਗਿਣਵੇਂਦੀ ਹੈ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਅਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਨੱਪ ਕੇ ਉਠਾਇਆ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲੇ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਅਗਰ ਜਵਾਨ ਬੱਚੜੇ ਤੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਵਕਤ ਆ ਵਜੇ ਬੁੱਢੜੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਸਰ ਦੇ ਵਾਲ ਚੋਖੋ ਲੈਣ ਮੰਗਲ ਦੁਆ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁਣੇ ਨਾਲ ਥੱਕ ਗਿਆ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੇਰਾ ਜ਼ੋਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਹਾਏ ਕਰ ਕਰਾਉਂਦੇ ਪਏ ਹੋ ਗੈਰਤ ਲਿਆਓ ਅਲਮਾ ਵਾਲਾ ਦੁਆ ਕਰਾ ਕੇ ਵਾਟੀ ਤੇ ਆ ਚੜਾਏ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਜਾ ਅਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਜੀ ਚਾਚਾ ਜਾਨ ਘਬਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਚਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਚਾਚਾ ਚਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਘੋੜਾ ਸਿੱਧਾ ਚੋਰ ਘੋੜਾ ਚੋਰ ਹੈ ਵਾਗਾ ਚਾ ਵਾਗਾ ਚਾਹੀਏ ਅਰਜ਼ਕ ਤੋਂ ਘੋੜਾ ਕਰੀਬ ਹੈ ਘੋੜਾ ਦੇ ਮੱਥੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਏ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਵੰਜ ਪਏ ਚੌਕੇ ਚਾਵਣ ਲੱਗੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੇਰਾ ਲੈ ਬਚੜਾ ਹੁਣ ਜ਼ਮੀਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਵਈ ਤੇ ਉਛਲ ਕੇ ਵਾਰ ਕਰ ਅਮੀਰ ਕਾਸਿਮ ਨੇ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਦੋ ਟੁਕੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਰੁਨੇ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਆਖਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਮੌਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਦਾਂ ਇਹਦੇ ਦੋ ਟੁਕੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਅਬਾਸ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਹਰ ਪਰਦਾਦਾਰ ਬੀਬੀ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਦਾਂ ਮਾਂ ਕੋ ਮਸੱਲੇ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜੋ ਬੱਚੜੇ ਦੀ ਫਤਹ ਹੋ ਗਈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉੱਠੀਏ ਵੱਧ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਝੜ ਪਈਏ ਮੈਦਾਨ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਬਈ ਵਧਾ ਕਿਆ ਦੀ ਅਜੀਵੇ ਲੜਦਾ ਵਧੇ ਅੱਜ ਬਾਬਈ ਹੋਵੇ ਅਜੀ ਤੇਰੇ ਜ਼ੋਰੇ ਲੜਨ ਦਾ ਸਦਕੇ ਉਹ ਮੇਰਾ ਤਫੀਸ ਬਚੜਾ ਜੀ ਕਮਾਲ ਹੈ ਬਈ ਤੁਹਾਡੀ ਅਕੀਦਤ ਦੀ ਕਮਾਲ ਹੈ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਅੱਖ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਦੀ ਆਦੀ ਅਜੀਵੇ ਲੜਦਾ ਵਜੇ ਅੱਜ ਬਾਬਈ ਹੋਈ ਆਦੀ ਤੇਰੇ ਸੋਨੇ ਲੜਨ ਦਾ ਸਦਕੇ ਮੇਰਾ ਨਫੀਸ ਬਚਣਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਅੱਖ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਅਜੀਵੇ ਲੜਦਾ ਵਜੇ ਅੱਜ ਬਾਬਈ ਹੋਈ ਜੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਖਾ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਹੋ ਮਾਤਮੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਯਾਦਨ ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਹੁਣ ਯਕਬਾਰ ਹਮਲਾ ਕਰੋ
कोई तीर मरे दे, कोई पत्थर मरे दे, कोई नेजा मरे दे। लांदी जात अमीर कासिम ने चाचे को अकल मारी, अकल मार के रो रो क्या दे यतीम नवाज, ओ यतीम समझ के होर बता दे यतीम को आवन ते को वास्ते मादी चादर दावो मेरी चाहत ले हल्ला के बलावर अकल मार के रो रो के आवे मेरे फंस गए पैर ओ रकाबा बिच मैं तू खोड़े तू आप जी बाबा मैं नौकर मैं लखवारिया का जी बाबा मैं नौकर जेड़े बंदे रोंदे पे हो मजीद इंतजार मुका देवा अमीर कासिम लत्था है थक गए हो जब कोई आसे पासे देखे मैं ऊँ ले आता जो थक गए वे थके नहीं वे ता हूं तक जी तो मैं आया खड़ा है ता जा थकन दी नहीं ये तो मातम दी जगह है जब अमीर कासिम सद मारे जितने भी शहीद हैं तारीख उठा के देखो पहला शहीद है अमीर कासिम जिंदी लाश ते हुसैन बहुत जल्दी आए बहुत जल्दी आए जितना जल्दी दौड़ ले घोड़े भज गए अकल मार कर कासिम कीते आवाज आंदी है चाचा नहीं था चाचा नहीं था मजलू में करबला झोली बनाई है कोई टुकड़ा की तो उचे दे कोई गली की तो नौकर से इन चाके टुरेल इवे चाके टुरेल इवे गठड़ी वही रखी ने छोड़ते लो इवे रखे अल्लाह दर्जात बुलंद करे मेरा बाबा नियाज हुसैन शाह से जी मैं वो सूरज लोड़ा पढ़ दे मैं उवे चपड़ा जो नंदे रूह की सवा मिले किबला ए है गठड़ी ए है करी में करबला ए है अमीर कासिम दी अम्मा इमे गठड़ी दो दे दी वत शबीर दो दे दी वत गठड़ी दो दे दी ते वत रो पोंदी इता आप नहीं बोली शबीर पूछे अमीर कासिम दी अम्मा हुण क्यों रोंदी है मेरी सन टुकड़ा ते हथ रख के आ दी है मैं को हाई उम्मीद पियो अकबर दा जदा पुत्र कुसेरा पैसा वेड़े हसन रजा दे जंग चरसी ते हुसैन दे घर मैं कोई लमदाई जा पातरिया मैं शाम दिके बस चकरा राजी होते अच्छा बाबा मैं नौकर मैं लखवारी अकर इंतजार खत्म वत पिया तो थोड़ी कमाल है असा तो थोड़ी देर पढ़ना होंदे तुसा तो सारा दिन बामना होंदे बस चलो मैं वैन सुना देन सारी बीबिया रोनी है मैं वला चपड़दा से बीबिया दी है मैं को हई उम्मीद पियो अकबर दा जद पुत्र कुसेरा पैसा वेड़े हसन रजा दे जज चरसी वो ते हुसैन दे घर बीबिया दी इल्म नहीं जा पाकरिया मैं शाम दिके जी बाबा मैं नौकर गल खत्म भाई सारिया बीबिया रुनिया समझ गए हो सारिया बीबिया रुनिया ते हिक्का बनरी नहीं आई आलिया सैन कलमार क्या दी मेरी भतीजी को सदो मैं दुआ पिया करे ना शाला कहें दी शादी च हादसा न थी वे मैं करोड़ वारी पढ़ा मैं ते कदा सोचा ही नहीं जो मैं अगे चला गया रोमन वास्ते कोई चीज दी पाबंदी भी नहीं होंदी बीबी हदी है मैं को हई उम्मीद भी अकबर दा जद पुत्र कुसेरा पैसा वेड़े हसन रजा दे जंग चरसी ते हुसैन दे घर
चलो रो पे हो जी बाबा मैं नौकर मैं को हई उम्मीद प्यू अकबर दा जदा पुत्र कुसे रापजा वेड़े हसन रजा दे जज चरसी ते हुसैन दे घर मैं को इल्म नहीं जो पादरिया मैं शाम दिखे दानी पैसा होसी लाश करबल। चलो जी अच्छा बाबा मैं नौकर चलो इतना ही छोड़े ना बीबिया दिए मैं को हई उम्मीद भी अकबर दा जद पुत्र कुसे रापेगा वेड़े हसन रजा दे जज चरजी ते हुसैन दे घरे केन वैसा मैं कोई इल्म लाई जा पातरिया मैं शाम दिखे नहीं भैसा जड़े बंदे रोंदे पे हो मातमी अजादा रो तिन्नू मैं जी सहन आई है और नराज ना होए मैं छुड़े ना पिया जड़े बंदे है करके रोंदे पे हो मैं को मौला दे पाक मिंबर दी कसम इदू पी भी तुरी है इदू टुकड़ा दे को लई है इतु इमाम हुसैन खड़ोते हैं ये भी बंद हुए चपड़ा आधे रावी लाश का सिमते ते जदा प्यू दिया गल लगे बुरका जान सैन दा पिया ते शबीर दी झड़ पई पगे आवाज आ दिए मेरा लाश दा कह दिया धी आई वे अच्छा बाबा मैं नौकर चलो मैं दू वैन कर देना जनाब नौकरी जो है इंतजार खत्म हैरत आलम बीबी आई आवाज आंदी अम्मा जी मेरी धी अम्मा मैं लुटी त गई हां अम्मा मेरे बाबे को खोखंड कर वंजे ते मैं वैन करा आवाज आंदी आ शबीर रोंदे टुरेन इमे कुछ फासले ते गए बीबी मैं टुकड़ा दो दिठाए टुकड़ा दो ते हाथ रख के मेरी सहन त्रै वैन कीते पहला बैठ करके आदे उठी जाग वे सहरिया वाले की वे लथाए खबर सुनावे आ तेरी लाश को बाबे के नचाए या गाल में को समझावे की बाबा मैं नौकर बीबी ने त्रै बैठ की तो टुकड़ो चुको ही आवाज नहीं आई बीबी आदि है न बोल मैं को पता है थोड़े ते सारे च बड़ा फर्क है टुकड़ो चवा दे ये कोई फर्क कोई नहीं तू मेरे चाचे दी थी मैं तेरे चाचे दा पुत तू इमाम दी थी मैं भी इमाम दा पुत तेरा मेरा खून ही के तेरा मेरा शजरा ही के बीबी आदि है गल भी बेशक ठीक है लेकिन दा भी फर्क है तू अमीर दा पुत्र ही अमीर दा तेको मिलन गरीब दी दी आई तू अमीर दे पुत तेको मिलन गरीब दी दी आई मेरे पेके सामने मारे जाए तेको मिलन भीरे मोई आई जी बब मैं नौकर में लख वारी आखा मत यतीम दी मन नाराज होवे मसाइब तो पूरा है अल्हम्दुलिल्लाह यानी कि हिस्सा मिल गए पूरा कौन कर सकदा है बीबी दा वैण मुक्का है तू अमीर ते पुत्र अमीर दा है यानी ना मान थी ना तू अमीर ते असा गरीब बीबी दा वैण मुक्का है भाई बीबी अगमती इमाम हसन दी थी इमाम सज्जाद दा हरम बाकर उलूम दी अम्मा अगे बढ़ के चाचे दीदी दा हाथ नप के आदे ठीक है मेरे चाचे को लोग गरीब आदे मेरे बाबे हसन को लोग अमीर आदे अगर ई जा को देखे तो हुन तुसो गरीब नहीं वे हुन ता असा गरीब है मेरी सैन तक करते सर ते हाथ रखे अकल मार के दिए देख ता सही तेरे वीर दी नसली जो लख हो से मेरे वीर दी नसल दा मुख गई कोई पुत्र होता आज कासिम दा
کو سوہنی طاقت ہے کوئی پتر ہوندا اج قاسم او کو سوہنی پگ بدھو چلو ایک وین بھی آن دو تر وین میں خود لکھیں جن وچوں میں ایک وین سنیندا پیاں تے گل ختم غیرت والے بی بی جنہاں مقتل گاہ دے وچ آئی ساری بیبیاں تائی ہیں اے علی اکبر دی لاش اے علما والے دی لاش جتھن جتھن کوئی لاش ہر مار آدھی بیٹھی ہکا امیر قاسم دی اما جڑی سجے کھبے ریت ہاتھ ودی مرے دی آلیا بیبیا دی کیوں پہ رونی ہوں یہ گل کا جواب دے تھی ممبر چھوڑا ساڈے علاقے تھی نے تھوڑا سارا علاقہ ہکے سارے علاقے میں آدھے پتر نالو دھیاں پیاریاں شریفاں دی گل پیا کرے نا پتر نالو دھیاں پیاریاں دھیاں نالو نوہ پیاریاں مرنے دے او جے دی نوہ تے تکلیفاں آ ونجن جتنے بندے روندے پئے ہو بی بی ماں تے میں چیخ رہی دی آلیا بی بی آدھے بھر جائی خیر تے بی بی رو رو کے آدھے ہائے غریبی آلیا بی بی آدھے بچا کیا ہے بی بی آدھے میں دروازہ تو کون ہوے ہک تے میرے بچڑے دی لاش نہیں لبدی تو تھا جڑا میں کو درد کھا گیا ہے میں اجڑی دی اپے بسیا ہے میں جینو دے گل وچ رسیا پئیے شام میں دی میں جینو اجڑی بے دیدا چادر کھسیا اے خاک کربلا تیری خدا